जंगल में एक मोटा प्यारा हाथी अकेले खेल रहा था। तभी उसे हवा में कुछ मीठी सी खुशबू आई। उसने अपनी लंबी सूंड उठाई और सूंघते सूंघते झाड़ियों के पीछे जा पहुंचा। वहां रखा था एक चमचमाता रंग बिरंगा डिब्बा। जैसे ही हाथी ने उसे खोला, छपा, डिब्बे से ढेर सारे नन्हे नन्हे चूहे उछलकर बाहर आ गए। हाथी डर के मारे उछल पड़ा, लेकिन तभी उसकी नजर पड़ी। हर चूहे की पीठ पर बंधी थी एक एक चॉकलेट। हाथी मुस्कुराया और सोचने लगा, अगली बार डिब्बा खोलने से पहले हेलमेट पहनूंगा।